एलेंकी सेट। तो देखिए ये हम लोग को एलेंकी सेट है, ये क्या है, एलेंकी सेट। और इस एलेंकी सेट से हम लोग करते क्या है, तो देखिए अलग अलग हम लोग का नट खोलना होता है वहाँ पे एसी के अंदर। जैसे गैस को लॉक करना है, गैस को खोलना हो, ठीक है, तो उसके लिए सक्शन वाल्व और सर्विस वाल्व है, उसको खोलने और लगाने के लिए एलेंकी का प्रयोग है। उसके लिए स्क्रू ड्राइवर से उसको खोल और लगा नहीं सकते, तो उसके लिए आपको एलेंकी सेट का जरूरत पड़ेगा। तो ये पूरा का पूरा आप सेट ले लीजिए, या तो आप 2-3 पीस भी खरीद के रख सकते हैं, 4 नंबर 5 नंबर, है ना, दोनों से काम चल जाएगा, लेकिन पूरा सेट रहेगा तो सही। अभी पानी की वजह से ये थोड़ा गड़बड़ी आ रहा है। तो ये है पूरा का पूरा एलेंकी सेट।